भाई, अगर आपके BS6 ट्रक या टाटा सिग्ना का पिकअप अचानक टूट जाता है, DPF लाइट ब्लिंक होती है या यूरिया इंजेक्टर चोक हो जाता है, तो 1.5 लाख रुपीस का नुकसान हो सकता है। इसका पक्का सल्यूशन ये है, हमेशा ISO सर्टिफाइड असली एडब्लू यूज करो, जाली वाली कीप से यूरिया डालो और प्रॉब्लम आने पर OBD स्कैनर से फोर्स्ड रिजनरेशन या हॉट वाटर से इंजेक्टर क्लीन करवाएं। ऐसे ही सारे BS6 ट्रक सॉल्यूशंस और लाखों बचाने वाले टूल्स के लिए अभी विजिट करो truckbustravel.com पर।